अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक टू माय चैनल अम्मू के संग। आई होप यू गाइस विल बी डूइंग एक्सट्रीमली फाइन। एंड आज हम अपना व्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं। आज हम कहीं बाहर जाएंगे, तो चलिए मेरे साथ बने रहिएगा आप लोग। मोमो से गुड आफ्टरनून। मोमो, हाय मोमो, व्हाट आर यू ईटिंग? यस बेबी, आप क्या खा रही हो? ओह, क्लीनिंग। तो आज हमारे घर में खाना बना था राजमा चावल रोटियाँ एंड सैलड, और इतना सारा चिकन वगैरह सब खाने के बाद ये सिंपल सा खाना बहुत ज़्यादा टेस्टी लग रहा था हम लोग को। एंड अब से हमें डाइट कॉन्शियस भी हो जाना चाहिए, सो अच्छा खाएं, हेल्दी खाएं और थोड़ा खाएं। और यहाँ पे मेरी नमाज़ भी हो चुकी थी और आज जुमा भी था, बट जब तक ये व्लॉग आएगा, जब तक जुमा ख़त्म हो चुका रहेगा, इट विल बी सैटरडे। एंड देन आई हैड अ कोकोनट वाटर। पीना ज़रूरी है बिकॉज रिफ्रेशमेंट इज़ मस्ट। एंड देन ये मेरा आज का आउटफिट है, जस्ट बिकॉज मैंने ईद सेलिब्रेट नहीं की थी, इट वॉज़ वेरी लीम, सो मैंने जुमा सेलिब्रेट करी। एंड देन मैं थोड़ी देर के लिए बाहर गई थी कुछ काम से, बट देन मेरा वो काम भी नहीं हो पाया बिकॉज अब मेरा एग्ज़ाम्स तो हो चुका है, सो मुझे घर पे नहीं बैठना है। सो आई वॉज़ गोइंग हियर फॉर सर्टेन कोर्सेज, बट देन वो नहीं हुआ। और फिर हम निकल गए ऐसे रात आउटिंग के लिए। सो मैं और मेरे दोनों भाई, हम तीनों साथ में निकले थे एंड इट वॉज़ वेरी फन। तो आगे का व्लॉग आप एंजॉय करें बिकॉज ये सारी क्लिप्स में ना हम लोगों ने बहुत फन किया है, बहुत एंजॉय करें। सो बी विथ मी। तो ये हम जा रहे हैं लोखंडवाला, बस ऐਵੇਂ ही घूमने, बट इट्स टुडे हम लोग 1/3 जा रहे हैं, एक स्कूटी पे 3 लोग। और ये हम आ चुके हैं फरीद सीख कबाब। हाँ, तो वो खाने का है, मेरे को नहीं खाने का, मेरा पेट भरा हुआ है। हाँ, बहुत मस्त था। अरे जहाँ पे मैं चेयर पे से गिर गई थी ना, हसन ने चेयर खींच लिया था। मैं कहीं भी नहीं, कभी भी नहीं गई हूँ, मैं फ़र्स्ट टाइम जा रही हूँ। तो देखते हैं वहाँ पे क्या है, क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों से सुना था कि हम लोग लोखंड वाला बैक रोड गए थे। सो लेट्स सी कि वो क्या जगह है। तो यहाँ पे फोटो खींचा ना, वो पंख वाला। और ये सब जगह पे जितने भी हमारे टिकटॉक स्टार्स हैं, सो कॉल्ड टिकटॉक स्टार्स, वो हमें यहीं पे कहीं ना कहीं मिल ही जाएंगे। कोई मिलेगा भी कि नहीं। के बाजू में फूडी ने कॉफ़ी कैफे, कॉफ़ी डे। तो महंगा हो जाएगा। कौन दे रहा? टर्की सेंट्रल इधर ही आप उनाएंगे। और यहाँ पे हम लोग खा रहे हैं चिकन बर्गर। हमजा, हाउ आर यू फीलिंग? नाइस। वेस, हाउ इज द बर्गर? टेस्टी। कहाँ से खा रहे हैं हम लोग ये वाली दुकान से खा रहे हैं, अलादीन्स पिज़्ज़ा बर्गर एंड मोर। सो अब मैं टेस्ट करती हूँ और देखते हैं किसका टेस्ट कैसा, बिकॉज मैं तो फर्स्ट टाइम ट्राई कर रही हूँ। आप लोग भी यहाँ पे आके ट्राई करना। लुकिंग नाइस, ट्राई करते हैं। और अब हम आ चुके हैं फिर से वैशाली नगर की रोड पे, बिकॉज ये हमारी फेवरेट जगह है। जब भी हमें कहीं जाना होता है, लेट नाइट घूमना होता है, तो हमें सिर्फ वैशाली नगर ही नज़र आता है। और अब हम जाएंगे नेचुरल्स, क्योंकि मैंगो का सीज़न आ गया, बट अब तक हमने मैंगो की आइसक्रीम नहीं ट्राई करे हैं। तो चलो देखते हैं, अगर स्टॉक रहेगा तो वही लेंगे। मेन स्टॉक होना चाहिए, बिकॉज ना स्टॉक बहुत जल्दी है ना सोल्ड आउट हो जा रहा है आजकल मैंगो का। सो लेट्स ट्राई। और ये हम आ चुके हैं नेचुरल्स, बट भीड़ बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत कम लोग हैं।
सरप्राइजिंगली भीड़ नहीं है, वरना यहाँ पे तो पक्का से भीड़ होती है। सो लेट्स गो एंड देखते हैं कौन सा फ्लेवर है। बाहर से लग रहा था कि अंदर भीड़ नहीं है, बट अंदर भीड़ है, वो भी अच्छी खासी। लेट्स गो। मैंगो पता नहीं है कि नहीं है, नहीं अच्छा लगता है, नहीं अच्छा लगता है, बट होना चाहिए ना स्टॉक में। पूछो तुम लोग, वो मत लेना, लिटरली वो बहुत बकवास होता है। इसके अंदर और यहाँ हैशवर्ल्स में एक प्यारा सा फ्रेज लिखा हुआ था, दैट वाज वी फेल इन लव विद फ्रूट्स बिफोर वी गॉट मैरिड टू आइसक्रीम्स। दिस वाज रियली वेरी गुड। एंड द सेकंड वन वाज fruits are in our DNA. After all, our founder was part of his father's food business before he decided to make ice creams out of them. टेंडर और एक मैंगो दे दो। मैंगो नहीं भाई, मैंगो नहीं, पीएनजी आधा किलो हाँ दे दो, और 5 वेफल कौन दे दो। पाइनएप्पल कौन है कि नहीं? और चोको आलमंड ले रहे हो आप? वेफल कौन खत्म हो गया भाई? अरे यार एक भी नहीं है वेफल। नहीं है कुछ भी बोलना। भाई जो अवेलेबल है उसको और यहाँ पे हम सब लोग ने दूसरा फ्लेवर लिया, बट हमारे हमजा ने लिया है चोको आलमंड। सो हमजा, व्हाट विल यू से समथिंग टू द व्यूअर्स। बेचारा मेरा बेबी शर्मा गया। ओके अब मुझे दो टेस्ट करने के लिए, दो आप लोग भी टेस्ट करो। और ये हम जा रहे हैं वापस घर, और मैंने वेफल कोन बहुत ही प्यार से संभाल के हवा में चिल्लाते हुए लेके जा रहे हैं। और ये हम ट्रिपल सीट, शुक्र कि हम लोगों को पुलिस ने नहीं पकड़ी विदाउट हेलमेट, और बहुत सारी मस्तियों के साथ हम वापस घर जा रहे हैं। सो इफ़ यू लाइक दिस व्लॉग प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल। मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग के साथ, तब तक अपने घर में रहिए, अपना खूब ख्याल